स्टार्ट करने के लिए यहाँ पे जो ये बटन है ना ग्रीन कलर का, इसको एक बार प्रेस करते हैं। प्रेस करने के बाद वो अपर इस पे देखिए क्या, यहाँ पे देखो क्या होता है। सिर्फ ऑन होने के बाद ये इस तरीके की आपकी स्क्रीन आएगी, ठीक है। अभी नॉर्मली क्या है, इसमें जो सेटिंग्स देखने के लिए क्या करना पड़ता है, ये बटन दबाना पड़ता है, ठीक है। इसके बाद क्या है, अभी मैं जैसे कुछ करूंगा तो मैं सेटिंग्स कुछ भी नहीं खोल पा रहा हूँ, कुछ चेंज ही नहीं कर पा रहा हूँ। तो क्यों नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे क्या है, लॉक है। तो इसको हम क्या करेंगे, प्रेस करके रखेंगे थोड़े टाइम के लिए, 5 सेकंड के लिए। अब आप इसका डिवाइस का जो एक्सेस है सेटिंग्स वगैरह चेंज करने के लिए कितने मिनट के लिए चाहते हैं, 20 मिनट से अनलिमिटेड, तो हम इसको अनलिमिटेड लेंगे, क्लिक, ठीक है। अब मैं नॉर्मली जैसे मोड्स है, इसमें वॉल्यूमेट्रिक मोड्स हैं, ये वॉल्यूमेट्रिक मोड्स हैं, ये प्रेशर मोड्स हैं। तो जैसे हम वॉल्यूमेट्रिक मोड की बात करेंगे, मान लीजिए हम एसीवी मोड पे जाते हैं, तो इसमें हम क्या क्या सेट कर सकते हैं, टाइडल वॉल्यूम, मतलब कि 1 मिनट में पेशेंट को, 1 मिनट में नहीं, मतलब एक जो ब्रेथ है उसमें कितने अमाउंट या कितने ml ऑक्सीजन मिल रही है, वो हम इसमें सेट कर सकते हैं। उसके बाद ये पीप है, पीप मतलब आप जैसे ईपैप सेट करते हैं बाकी बाईपैप में, तो इस तरीके से इसमें पीप। रेस्पिरेटरी रेट, या हम इसको ये कह सकते हैं बीट्स पर मिनट, 1 मिनट में मशीन पेशेंट को मिनिमम कितने ब्रेथ देने वाली है, दैट इज रेस्पिरेटरी रेट। टीआई, जैसे आप देखा होगा टीआई मिनिमम या टीआई मैक्सिमम सेट करते हैं, लेकिन इसमें हम एक फिक्स्ड टीआई सेट करते हैं, जो कि आप 0.5 सेकेंड रख सकते हैं, कि जो हमारी ब्रेथ है, फर्स्ट इंस्पिरेटरी साइकिल है, वो कितने सेकेंड में कंप्लीट हो जानी चाहिए, ठीक है। इसके बाद हम फ्लो की बात करते हैं। मान लीजिए जैसे हमारा फ्लो है, फ्लो कितना तेजी से बढ़ना चाहिए और फिर कांस्टेंट रहना चाहिए, फिर डिक्रीज होना चाहिए। बेसिकली आइडियल है, फ्लो से भी इस तरीके से रखते हैं। ट्रिगर डिपेंड करता है, यूज पे बढ़ जाता है, मीडियम वगैरह भी करते हैं। अगर आपको बाई चांस जैसे 0.5 में है और हम बाईपैप्स में यूज करते हैं, तो वहाँ पे ट्रिगर क्या होता है, मीडियम। इस तरीके की अगर प्रॉब्लम आपको फेस हो कि यहाँ पे लीटर में लिखा है और वहाँ पे आपने ट्रिगर मीडियम या हाई है, तो उस समय आपको क्या करना है, आपको सिंपली इसको अप्लाई करना है उस समय के लिए, और कहाँ जाना है, यहाँ सर्किट्स में आप 2-3 चीजें भी हैं। तो इसमें पहले क्या करेंगे, फ्लो पे क्लिक करेंगे और इसको किस पे ले जाएंगे, प्रेशर पे। जैसे ही मैं इसको प्रेशर पे लेके जाऊंगा तो क्या हो जाएगा, अब पूरा का पूरा चेंज हो गया। अब मैं जब सेटिंग चेंज कर पा रहा हूँ तो ट्रिगर क्या हो गया, मीडियम, हाई, लो, क्लियर। उसके बाद मान लीजिए अभी मैंने ये एक सेटिंग कर दिया, उसके बाद कोई भी वेंटिलेटर हम किसी भी पेशेंट पे लगाते हैं, तो सबसे पहले क्या किया जाता है, एक तो कौन सा सर्किट हम यूज कर रहे हैं। जैसे सर्किट, अगर इस पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे क्या क्या ऑप्शन है, डबल सर्किट, सिंगल सर्किट, सिंगल विद द इंटेंशनल लीक। तो नॉर्मली हम इसमें यूज करते हैं डबल सर्किट, तो इसमें अभी यूज किया हुआ है, तो हम इसको दोबारा से डबल सर्किट ही रखेंगे। या मान लीजिए अभी हमें सिंगल सर्किट के लिए यूज कर रहा है, तो ये कह रहा है स्टार्ट, और फिर उसके हिसाब से ये उसको लर्न सर्किट करेगा, टेस्ट करेगा कि आपका सर्किट ठीक है कि नहीं है। सो आपको ये सब कुछ करना होगा इसमें। और हम अभी नॉर्मली इन्वेसिव यूज कर रहे हैं, और इसमें इन्वेसिव के जो मोड्स हैं वो ये सारे मोड्स हैं जो कि हम अर्लियर यूज कर रहे थे। अभी हम इसमें कोई भी सेटिंग्स चेंज कर सकते हैं, इधर से घटा सकते हैं उस तरीके से। ये मान लीजिए हमारी सेटिंग्स डन हो गई, हम पेशेंट को VSIM भी मोड देना चाहते हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के बाद क्या करेंगे, स्टार्ट वेंटिलेशन, तो हमारा ये स्टार्ट हो जाएगा। तो इसमें हमारा दोनों साइड से एयर आता है या वन साइड से एयर आता है? इसमें एक इंस्पिरेटरी है, यहाँ से एयर आता है, और इधर से एक्सलेशन, जो पेशेंट के अंदर से जो एयर है वो इधर से जाएगी। डबल सर्किट जो यूज करते हैं बेसिकली वो इसी तरीके से काम करता है। अगर मान लीजिए वेंटिलेशन हमें स्टॉप करना है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसको 3 सेकंड तक होल्ड करना पड़ेगा, और उसके बाद ये स्टॉप हो जाएगा। टर्न ऑफ वेंटिलेशन, कंफर्म करें, खत्म, दैट्स इट। लेकिन हाँ, एक और इम्पोर्टेंट चीज हम इसमें भूल गए कि कभी भी कोई सर्किट जो हम कनेक्ट करते हैं, मान लीजिए इसमें अभी हमने डबल सर्किट कनेक्ट किया है, तो ये लर्न सर्किट टेस्ट अपने आप करता है अर्ली स्टेज में, और ये करना भी चाहिए।